मेरे चैनल में खुश आमदीद। इस वीडियो में हम अमेज़न रेन फॉरेस्ट के बारे में सरफ़हरिस्त 10 हक़ाइक़ पर तबादला ख्याल करेंगे। जनूबी अमरीकी बर्र-ए-आज़म के एक बड़े हिस्से पर फैला हुआ दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे ज़्यादा हयातियाती मुतनव्वे बरसाती जंगल हैरत से भरा हुआ है। इतना ही पुरस्कार है जितना ये दम तोड़ने वाला है। अमेज़न ज़मीन पर सबसे ज़्यादा लिखे गए और मुताला किए जाने वाले माहौलियाती निज़ामों में से एक है। यहाँ कुछ हक़ाइक़ हैं जो शायद आप इस जादुई जगह के बारे में नहीं जानते थे। नंबर 1, दुनिया का सबसे बड़ा बरसाती जंगल लातीनी अमेरिका के 9 ममालिक में पाया जाता है। जनूबी अमेरिका के 9 ममालिक में फैले हुए और हिंदुस्तान के साइज़ से दुगना रकबा बरतानिया के साइज़ से तकरीबन 28 गुना। नंबर 2, दुनिया की तमाम जंगली हयात का 10% अमेज़न में पाया जाता है। अगरचे ये तादाद मुतनाज़ा है, बेहतरीन साइंसी अंदाज़े बताते हैं कि कम अज़ कम 40,000 पौधों की अक़साम, 3,000 किस्म की मछलियाँ, 1,300 परिंदों की अक़साम, 430 ममालिया जानवर और हैरत अंगेज़ तौर पर 2.5 मिलियन मुख्तलिफ़ किस्म के हशरात हैं। नंबर 3, अमेज़न में एक अंदाजे के मुताबिक 400 बिलियन दरख्त खड़े हैं। दरख्त हर रोज़ हवा में 20 बिलियन टन पानी छोड़कर पूरे जनूबी अमेरिका में बारिश के चक्रों को मुतासिर करते हैं। काबिल ज़िक्र बात यह है कि एक बड़ा दरख्त 24 घंटों में 1000 लीटर से ज़्यादा पानी छोड़ सकता है। 10 औसत साइज़ के बाद टब को भरने के लिए काफ़ी है। नंबर 4, ज़मीन के फेफड़ों अमेज़न बारिश का जंगल हर रोज़ दुनिया की 20% ऑक्सीजन को बाहर निकालता है, जो किसी भी दूसरे माहौलियाती निज़ाम से कहीं ज़्यादा है। अगरचे ये सच हो सकता है, इसके गलने वाले पौधे का मादा भी तकरीबन इतनी ही मिकदार में कार्बन डाइऑक्साइड को खारिज करता है, यानी अजीम बरसाती जंगल कम व बेश तवाज़ुन में। नंबर 5, अमेज़न के दरख्त अपने तनों और शाखों में 75 बिलियन टन से ज़्यादा कार्बन को ज़ख़ीरा करने के लिए भी ज़िम्मेदार हैं। ये मौसमियाती बहरान से लड़ने और आलमी दर्जाए हरारत में इजाफ़े को महदूद करने के लिए बिल्कुल ज़रूरी है। नंबर 6, जनूबी अमेरिका की जीडीपी का 70% जनूबी अमेरिका की जीडीपी का तकरीबन 70% इन इलाकों में पैदा होता है जहां अमेज़न से बारिश पानी आता है। अमेज़न रियासत हाय मुत्तहिदा अमेरिका की तरह दौर तक बारिश के नमूनों को मुतासिर करता है। नंबर 7, अमेज़न के बड़े हिस्सों में जंगल का फर्श तकरीबन मुकम्मल तौर पर सियाह है क्योंकि सूरज की रोशनी का सिर्फ 1% बना सकता है। दर हकीकत जब बारिश होती है तो पानी को नीचे झाड़ियों तक पहुंचने में तकरीबन 10 मिनट लगते हैं। नंबर 8, अमेज़न 30 मिलियन से ज़्यादा लोगों का घर है, जिसमें तकरीबन 3 मिलियन मकामी लोग शामिल हैं। अमेज़न में तकरीबन 350 मुख्तलिफ मकामी गिरोह रहते हैं, जो कि ज़मीन पर किसी भी जगह से ज़्यादा है, और पूरे अमेज़न में कम अज़ कम 300 मकामी ज़ुबानें बोली जाती हैं। नंबर 9, इसकी अहमियत के बावजूद हर मिनट में अमेज़न रेन फॉरेस्ट का एक रकबा तकरीबन 5 फुटबॉल पिचों के बराबर काटा जाता है। और चौंका देने वाली बात यह है कि 2020 में ब्राज़ील के अमेज़न में जंगलात की कटाई 12 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। जंगलात की कटाई की बुनियादी वजूहात मवेशी पालना और ज़राअत, सड़कें, रेलवे और डैमों की तामीर, गैर कानूनी कटाई और कानकनी है। नंबर 10, मौजूदा अदाद व शुमार बताते हैं कि अमेज़न के जंगलात का तकरीबन 20% पहले ही ख़त्म हो चुका है, जो कि फ्रांस के साइज़ का एक इलाका है। कुछ साइंसदानों का अंदाज़ा है कि अगर हम सिर्फ 5% ज़्यादा खो देते हैं तो ये एक नाकाबिल वापसी टर्निंग पॉइंट को मुतहर्रिक करेगा, जहां अमेज़न अब एक उष्णकटिबंधीय बरसाती जंगल के तौर पर खुद को बरकरार नहीं रख सकेगा।